सोनिहाल ਤੁਹਾਡੀ ਜੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਹੋਊਗੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀ ਲਾ ਲਓ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆ ਫਿਰ ਉਹ ਡੀ ਜੇ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਲੈ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਡੀ ਜੇ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਟੀ ਹੋ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਹਾਰਟ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਪੀਕਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਦੇ ਸਕਦੇ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜਿੰਨੇ ਮੈਂਬਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ ਪਿੰਡ ਜੇਗਾ ਪਾਲਣ ਕੋਈ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦਾ ਲੋਡ ਸਪੀਕਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਸਿਰਫ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਆਵਾਜ਼ ਹੋਊਗੀ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਆਵਾਜ਼ ਹੋਊਗੀ ਇੰਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੋਊਗੀ ਲੋਡ ਸਪੀਕਰ ਕਦੋਂ ਆਏ ਨੇ ਕਦੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਿਸਥਾਰਪੂਰਵਕ ਦੱਸਣਗੇ ਐਮਪੀ ਸਿੰਘ ਦੇਖਿਓ ਵਿਚਾਰਨਯੋਗ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਸੁਣਨਯੋਗ ਗੱਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਔਰ ਪੱਲੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਆਓ ਸਰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਦਿਓ ਟਾਈਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਦੋਸਤੋ 2016 'ਚ ਮਈ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਮੈਂ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਸਤਨਾਮ ਵੀਰ ਜੀ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆਪਾਂ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਦੇਖੀਏ ਜਾਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਦੇਖੀਏ ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਸਪੀਕਰਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਝਗੜੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਅਤੇ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਸੋਚ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸੋਚ ਹੈ ਕਿ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਬਸ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਰਿਟ ਪਟੀਸ਼ਨ 2016 'ਚ ਪਾਈ ਸੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੰਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਲਾਊਡ ਸਪੀਕਰ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਇਹਦਾ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਕਿੱਦਾਂ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਕੀ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਮਾਨਯ ਕਰਾਉਣਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ 2-3 ਹੋਰ ਰਿਟ ਸੀਗੀਆਂ ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਇੱਥੇ ਬੈਂਦਰ ਇੱਕ ਬੁਲਟ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਵਾਲਾ ਪਲੱਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਚੋਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਉਸ ਗੱਲ ਨਾਲ ਬੜੇ ਸਹਿਮਤ ਹੋਵੋਗੇ ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਗਾਣਾ ਸੁਣਾ ਦਿਆਂ ਨਾ ਕਰ ਹਰ ਮੈਦਾਨ ਫਤਿਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਕੁਛ ਹੋਰ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਕਰ ਹਰ ਮੈਦਾਨ ਫਤਿਹ ਜੇ ਮੈਂ ਸਟੇਜ ਤੋਂ ਕਹਿ ਦਿਆਂ ਚੱਕ ਲਓ ਰਿਵੋਲਵਰ ਰਫਲਾਂ ਕਬਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਜਾਏਗਾ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸਿੰਗਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਫੋਟੋਆਂ ਖਿਚਾਉਣੀਆਂ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੋਰ ਕਰਨਾ ਸ਼ੈਰੀ ਮਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਆਇਆ ਸੀ ਲੱਕ 3 ਪੈਗ ਬੱਲੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰਤੀ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸ਼ਰਾਬ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰਾਬ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਰੱਗਸ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਪਰ ਉਹ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲੀ ਗਲੋਬਲੀ ਉਹ ਡਰੱਗ ਹੈ ਇੱਕ ਜਿੰਨਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਟਾਈਮ ਬ੍ਰੇਨ ਦਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਟਾਈਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਸਾਡੀ ਐਕਸ਼ਨ ਕਰਨ ਦੀ ਸ਼ਮਤਾ ਜਿੰਨਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਟਾਈਮ ਸ਼ਰਾਬ ਘਟਾ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਕੋਈ ਹੋਰ ਡਰੱਗ ਨਹੀਂ ਘਟਾਉਂਦਾ ਯੂ ਟੇਕ ਐਨੀ ਟਰਾਂਸਪੁਲੀਜ਼ਰ ਕੋਈ ਵੀ ਟਰਾਂਸਪੁਲੀਜ਼ਰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਡਰੱਗ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਸਿਕ ਉਹ ਸਾਡੇ ਐਕਸ਼ਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਓਨਾ ਨਹੀਂ ਘਟਾਉਂਦਾ ਜਿੰਨਾ ਸ਼ਰਾਬ ਇਸ ਲਈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਇੱਕ ਡਰੱਗ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਗੁਰਦਾਸ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਸਿੰਗਰ ਨੇ ਪਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਵੀ ਗਾਵੇ ਘਰ ਦੀ ਸ਼ਰਾਬ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕੀ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਕੇ ਇਲੀਗਲ ਕੰਮ ਘਰੇ ਸ਼ਰਾਬ ਕੱਢਣੀ ਲੀਗਲ ਕੰਮ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸਮਾਜ ਦੀ ਬਣਤਰ ਨੂੰ ਤੋੜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਹੈ ਉਹ ਸਿੰਗਰਾਂ ਦਾ ਜੇ ਇਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਅਸੀਂ ਰਿੱਟ ਪਾਈ ਸੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਗਾਣੇ ਚੱਲਣ ਨਾ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਯੂਥ ਹੈ ਉਹ ਬੜਾ ਇੰਸਪਾਇਰ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਜ਼ੁਰਗੀ 'ਚ ਬੰਦਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਸਮਝ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਉਹ ਸੁਲਝਿਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸਿਆਣਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨੇ ਬੜਾ ਕੁਛ ਦੇਖ ਲਿਆ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਪਨੀਰੀ ਹੈ ਪਨੀਰੀ ਜੇ ਪਨੀਰੀ ਨੂੰ ਹੀ ਆਪਾਂ ਉਸ ਪਾਸੇ ਪਾ ਦਿਆਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਵਿਨਾਸ਼ ਪੱਕਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਇੱਕ ਆਰਟੀਕਲ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਆਰਟੀਕਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਕੀਆਂ ਲਈ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਰਟੀਕਲ ਮੈਂ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕਿ ਆਪਾਂ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਮੰਨ ਲਓ ਐਡਮਿਟ ਆ ਜਾਂ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਂ ਐਡਮਿਟ ਆ ਫਿਰ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉੱਥੇ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸਾਊਂਡ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸਾਊਂਡ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਸਟਾਫ ਦੇ ਬੰਦੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮਰੀਜ਼ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਸਹੀ ਹੋ ਕੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹਸਪਤਾਲਾਂ 'ਚੋਂ ਵੀ
तो उत्थे भी कितना कितने जिम्मेदार उत्थों की साउंड नूं मन्निया गया। चलो ये गल बड़ी उपरली चल जाती, हुण मैं जिहड़ी बेसिक गल करा। आसा दी वार दे विच महाराज एक शब्द उचारदे ने गुरु नानक देव महाराज जी, तो मैं दावे ना कह सकदा कि गुरु घर की कमेटी के इत्थे मैंबर बैठे होणगे कई। बैठे जी, हथ खड़ा करके दसो कौन बैठे? बहुत बैठे है ना। यह तीन पंक्तियां महाराज जी ने कही, तो मैं बड़िया पूछिया तो किसी मतलब ही नहीं पता। ईवन मोहाली दे विच मेरी एक गल हुई किसी ना फोन पर ही, वह ग्रंथी साहब सीगे, तो मैं उन्होंने पहला सवाल किया, ग्रंथी साहब तुसी अज तक सहज पाठ किया होएगा? कहिंदे जी मैं 80 रोलां लाई हैं। 80 रोलां मतलब जिहड़े 1430 अंग ने महाराज दे, वो 80 वारी पढ़े ने। तो मैं कहा जी महाराज जी आसा दी वार तीन गल्लां कहते हैं, ज्ञानी नाचे वाजा वावे रूप करे सिंगार। ज्ञानी नाचे वाजा वावे रूप करे सिंगार, उच्चा कूके जोधा गावे वादा का विचार। पंडित हिकमत हुजत संजय करे प्यार। तो मैं यकीन मन्यो कईयों नूं पता भी होएगा, इदां दे कई गुणी ज्ञानी मेरे तो भी ज़्यादा बैठे होणगे, ते पर 90% मैं कह सकदा कि उन्होंने पता ही नहीं की कह रहे महाराज पढ़ी जा रहे। गुरु अमरदास महाराज जी, पंडित पढ़ पढ़ उच्चा कूकदा माया मोह प्यार। ये बाणी दियां गल्लां जिहड़ी मैं सुना रहा, मैं कोलों नहीं गल्लां लाई, ये महाराज जी किहड़े सन्ना च किहड़े साल च कह गए? कबीर जी, कबीर जी किहड़े साल च कह गए? तकीद कीती कबीर जी ने, है ना, मुल्ला मुनारे क्या चने साई ना बहरा होए। कि साडा रब बोला है? हाथ खड़ा करके दसो, मैनू साडा रब बोला है? सहमत हो मेरी गल नाल? फिर स्पीकरां दी लोड़ क्यों? फिर स्पीकरां दी लोड़ क्यों? आपां किहनूं सुना रहे? वो तां तेरे तों वख नहीं, तेरी देखण वाली। रविदास महाराज कहिंदे हाथ पै नेरे, हाथ तों वी आ हाथ मेरा दूर है, वो लागे है, पर साडे झगड़े बाणी अनुसार है ही नहीं। आपां किहड़े पासे तुरे पए हैं, किहड़ी डायरेक्शन च? पंजाब दा कल्चर जिन्ना विगड़ गया, किसी जगह का विगड़ा ही नहीं होया। तुसीं साउथ जाके देखो, तुसीं every person is very civilized, why we people are not like that? साडे को एजुकेशन हैगी है, टॉप द इंजीनियरिंग कॉलेज है, टॉप का सब कुछ है, इंफ्रास्ट्रक्चर तो पंजाब की तरक्की कितने अगे, पर आपा अपना बिहेवियर देखिए तो आप सब तो डाउन। बिहेवियर शुरू कितों होंगे? साडे धार्मिक स्थाना तो, साडे धार्मिक कमेटियां तो तुसीं कह के देख लो, इदा दे लोगों दी कंप्लेंट्स मेरे को आंदियां है। मैं तुहानू जी सदके कहना कि कमेटियां दे अंदर होमे इन्नी ज़्यादा है, तुसी सोच नहीं सकते। निम्रता दे घरां दीयां कमेटियां है, निम्रता दे घरां दीयां, जिथे गुरु रामदास महाराज जी होए ने, तो गुरु अमरदास महाराज ने बार बार कहा थड़ा ढा दिओ, थड़ा ढा दिओ, तो उन्होंने बनाया। तुसी एक बारी किसी कह के देख लो कि स्पीकर की आवाज़ बंद कर दिओ, मैं कहती तुहाडा की करनगे, तुसी सोच नहीं सकते। यही साडा मिशन है, यही साडी मुराद है कि असी तुहाडे तो सहयोग लेना। पहला पॉइंट, स्पीकर बिना परमिशन तो वाजी नहीं सकते, उहदी एक परमिशन लैनी होंदी। जिन्ने भी साडे लगे सारे की लगे ने? इलीगल। फिर आपां बजा सकते, जिवें हुण आ वजन डिया ना, अंदर वध रहा, अंदर असी बजा सकते 65 डेसीबल से। जलंधर च 2-3 गुरद्वारा साहब ने जिन्ह ने अपने अंदर नॉइस मीटर ला लिया होया, वो ग्रंथी नूं सिखाता सी कि जदों 65 डेसीबल तो उपर आवाज़ जाए आवाज़ नूं कंट्रोल कर दे। 2018 विच पंच सिंघां दा, पंच जथेदारां दा एक हुक्मनामा आया, कान सिंह पन्नू जी सीगे, असी उह हुक्मनामे दा हवाला हाई कोर्ट च भी दिता। जज साहब जिन्हां ने यह डिसीजन दिता, राजीव शर्मा जी ते हरमिंदर सिंह संधू जी, दोनों जिहड़े हरमिंदर सिंह संधू जी ने बड़े गुरसिख जज ने, ते उन्हां नूं जदों मैनूं याद है मैं उत्थे सीगा जिस दिन ये 22 जून 2019 नूं डिसीजन आया हाई कोर्ट का, ते उन्होंने कहा कि जे आपां पंज जथेदारां दी गल नहीं मानते तो आपां मानते किहनूं?
ਆਪਾਂ ਕਿਹਨੂੰ ਮੰਨਦੇ? ਬਾਣੀ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਆਪਾਂ, ਮੰਨਦੇ ਕਿਹਨੂੰ? ਅਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਆਪਣੀ ਹੋਮੇ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਯਕੀਨ ਮੰਨਦਾ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਬੈਠੇ ਹੋਣਗੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕਮੇਟੀਆਂ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਮੰਨਿਓ, ਡਾਕਟਰ ਸੀਗੇ ਜਲੰਧਰ ਦੇ, ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਤ ਰਾਤ ਲਾ ਕੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ। ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੇ ਸੀ 4-5 ਵਜੇ ਆਉਂਦੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਸੋਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਸੋਂਦੇ ਸੀ ਨਾਲ ਹੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਪੀਕਰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨ ਦਾ ਸਪੀਕਰ ਵੱਜਦਾ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਹੁਣ ਉਸ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਆਪਾਂ ਫੇਵਰ 'ਚ ਜਾਈਏ ਕਿ ਨਾ ਜਾਈਏ? ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿਓ। ਪਰ ਜਾਂਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਹ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੁਣਨ ਕਿ ਆਪਾਂ ਸਮਾਜ ਦੀ ਬਣਤਰ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ, ਕਿ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਦੂਜੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਹੀ ਤੰਗ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ। ਅਤੇ ਬਾਣੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਸਾਹਿਬ ਸਦਾ ਹਦੂਰ ਹੈ ਕਿਆ ਉੱਚੀ ਕਰੇ ਪੁਕਾਰ। ਮੇਰਾ ਆਸ਼ਰਾ ਮੇਰਾ ਪਹਿਰਾ ਹੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਮੈਂ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ, ਡੇਲੀ ਬਾਣੀ 'ਚੋਂ ਹੀ ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਬਾਣੀ 'ਚੋਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੁੱਭੀਆਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮਾਰਦਾ ਵਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਆਸਰੇ ਚੱਲਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਏ, ਸਾਡੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਹੀ ਉਲਟੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧਿਆਨ ਦਾਂਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਗਾਣੇ ਨੇ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਯੂਥ ਆ ਉਹ ਚੰਗਾ ਸੁਣੇ ਤਾਂ ਉਹ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਅਸਰ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਬੁਲਟ ਤਾਂ ਰੱਖੇ ਆ ਪਟਾਕੇ ਪਾਉਣ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਭਾਅ ਜੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਚਲਾਣ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਬੁਲਟ ਬਾਊਂਡ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਗਿਆ ਨਾ, ਬੁਲਟ ਬਾਊਂਡ ਹੈ, ਅਤੇ 5 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਅਤੇ 5 ਲੱਖ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਦੇ। ਨੋਇਜ਼ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਐਕਟ 1986, 2000, ਸੈਕਸ਼ਨ 5 ਅਤੇ ਸੈਕਸ਼ਨ 6, 5 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ, 5 ਲੱਖ ਜੁਰਮਾਨਾ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਅੜ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਅੜ ਗਿਆ। ਸਾਡਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ? ਮੈਂ ਕੁਛ ਕਹਿਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਂ ਕੁਛ ਕਹਿਣਾ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਕੋਈ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ। ਸੈਕਸ਼ਨ 19, ਸੈਕਸ਼ਨ 21। ਪਰ ਆਪਾਂ ਕਿੱਥੇ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਜੀ? ਅਸੀਂ ਫੋਰਨ ਕੰਟਰੀ ਚੱਲਦੀ, ਆਪਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਕੀ ਆਪਣਾ ਮੁਲਕ ਨਹੀਂ? ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਆਪਣੀ ਨਹੀਂ? ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਲਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਲਈ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕੀ ਕਰਦੇ? ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕੇਸ ਸੀਗੇ ਕਿ ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਵਿਚਾਰੀ ਕਹਿਣ ਚਲੇਗੀ ਕਿਸੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨੂੰ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਘਟਾ ਦਿਓ ਮੇਰਾ ਇਗਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਸੁਣਾਏਗਾ ਤੂੰ ਧਰਮ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣ। ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੋ ਗਈ ਜੀ? ਉਹ ਤਾਂ ਬਾਣੀ 'ਚ ਲਿਖਿਆ, ਸਾਹਿਬ ਸਦਾ ਹਦੂਰ ਹੈ ਕਿਆ ਉੱਚੀ ਕਰੇ ਪੁਕਾਰ। ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਬਾਣੀ ਮੰਨਦੇ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਹੋ, ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦਈਏ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਆ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾ ਕੇ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਲਓ, ਬਾਹਰਲੇ ਲਾਊਡ ਸਪੀਕਰ ਬੰਦ ਕਰੋ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਸਿਰਫ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਲਈ ਰੱਖੋ, ਜਦੋਂ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਯੂਜ਼ ਕਰੋ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਅਲਾਊਡ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਈਵਨ ਬਾਊਂਡ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ, ਪਟਿਆਲੇ ਦਾ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਹੈ ਸੱਬਰਵਾਲ, ਅੱਜ 18 ਤਰੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਜ ਹਾਈਕੋਰਟ 'ਚ ਉਸ ਪਟੀਸ਼ਨ ਦਾ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਆਉਣਾ ਅੱਜ ਹੀ, ਉਸੇ ਪਟੀਸ਼ਨ। ਮੁੰਡਾ ਅਮਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਟਵਾਣਾ, ਸਾਡੀ ਸੰਸਥਾ ਦਾ ਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ, ਨਹੀਂ ਸੁਣਵਾਈ ਕੀਤੀ। ਉਹਨੇ ਰਿਟ ਆਫ ਮੈਂਡਮਸ ਹੁੰਦੀ ਇੱਕ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦੀ, ਉਹ ਉਹਨੇ ਦਾਇਰ ਕਰਤੀ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ, ਮੈਂ ਨਾਲ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਰਿਟ ਪਾਤੀ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਕੀ, ਦੇਖੋ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਪਤਾ ਕੀ, ਇਹ ਚੱਲਣੀ ਤਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ, ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਨੋਬਡੀ ਇਜ਼ ਅਬਵ ਦਾ ਲਾਅ ਆਫ ਲੈਂਡ, ਇਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਜੇ ਇੱਕ ਦਾਇਰਾ ਇੱਕ ਕਾਨੂੰਨ ਰਹੂਗਾ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਰਹਿਣਗੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਉਹਦਾ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਵੀ ਆਉਣਾ, ਉਹਦਾ ਡਿਸੀਜ਼ਨ ਵੀ ਇਹੀ ਆਉਣਾ ਕਿ ਬਾਹਰਲੇ ਸਪੀਕਰ ਲਾਏ ਜਾਣ, ਅੰਦਰ ਵੱਜ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਕਿੰਨੇ ਡੈਸੀਬਲ 'ਤੇ? 65 ਡੈਸੀਬਲ 'ਤੇ। ਕਿੰਨੇ ਡੈਸੀਬਲ 'ਤੇ ਵੱਜ ਸਕਦੇ ਨੇ? 65 'ਤੇ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨੋਇਸ ਮੀਟਰ ਆਉਂਦਾ 2-3 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ, 2-3 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਨੋਇਸ ਮੀਟਰ ਆਉਂਦਾ, ਐਮਾਜ਼ੋਨ ਤੋਂ ਮੰਗਾ ਲਓ, ਕਿਤੋਂ ਵੀ ਮੰਗਾ ਲਓ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਦਿਓ ਧਾਰਮਿਕ ਸਥਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਤਾਂ ਉਹ ਲਾ ਦਿਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਿੰਨੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹ ਸੋਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਦੂਰ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਪਰ ਇਹ ਵੀ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਕਰਕੇ ਦੇਖਿਆ ਅਸੀਂ।
हूँ जिहड़ा मान लो घर दूर है कि उहदी भावना या उहदी कंसंट्रेशन इन्नी स्ट्रोंग हुंदी है कि जो आवाज़ आ रही है उहनूं खड़ के घर दे विच सुन सके। साढ़े को घर दे विच कई माध्यम ने, टीवी है, यूट्यूब है ना, म्यूजिक सिस्टम हुंदा जिस तों आपां आसा दी वार सुन सकते हैं, कुछ भी सुन सकते हैं। हुण जूरी उस उह धर्म टाइम सीगा, घर दूर दूर सीगे, स्पीकर वजदा सीगा ते असीं कहिंदे जी उठना पैणा, पर हुण समां बदल गया, हुण सानूं बदले समें दे अनुसार चलना पैणा। आबादी वध गई, गुरु घरां दे धार्मिक स्थानां दे लागे घर आ गए, हुण जिहड़े लागे वाले घर आ उह कई वारी अपने घर दे विच कीर्तन सुन रहे होंदे है जी, बड़े इदां दे केस है। ठीक है जी, देखो मैं भाई साहब दलबीर सिंह जी जिहड़े हजूरी लागी ने, एक दिन उन्होंने विचार कर रहा सी, वो कहिंदे एम पी सिंह जी जे बाहर जे बाणी चल भी रही है जे उन्हूं कोई सुन नहीं रहा तां मैं तां इह कहूँगा उहदी तोहीन, बाणी उही जिहड़ा अंदर आ के सुन ले। जो आप स्कूल जाने हूँ तुम अंदर आए हो तो पता लग रहा, तुम बाहर खड़े हो जो की पता लगेगा तुम, तुम इतों दूर चलो मैं आवाज़ चक देना, पर तुहाडा ध्यान उन्ना नहीं बनेगा। सो ये छोटिया छोटिया गल्लां ने जिथे असी अपना हंकार लै आने तो साढ़े धर्म के सानू कोई भी धर्म साडा कि कोई भी धर्म मैं नहीं मनता हंकार सिखाता। ठीक है जी, आप चीज़ को सोचते हाँ कि नहीं मैनू किदा कह दिता, पर मैं तुम्हें दस देना चाहना कानून इन्ना सख्त जे फिर बाद हुंदा कमेटियां आदियां ने गल्लां करदियां ने कि भाई साढ़े तो इदा कंप्लेंट हो गई, असी तो धर्म का प्रचार कर रहे हैं पर धर्म तो गल्लां कहिंदा ही नहीं पिया। जिहड़े 1430 अंग आपां पढ़ रहे हैं उन्होंने कितने मैनूं एक गल दस दिओ जिथे महाराज ने कहता उच्चा बोल दिओ, कितने नहीं कहे। मैं तुहानूं 20 पंक्तियां सुना देंगा होर जिथे महाराज ने कहा उच्चा बोलन की लोड़ ही नहीं। दूसरी गल, जिदा भी हो सकता जिहड़े आपां खुशियां लई डीजे वजाने है कि नहीं जी, वह आपां ओपन च ही वजाने ज़्यादातर। जे कोई नाल दा कहण आ जाए कि साढ़े घर बीमार बजुर्ग आ तो कई कई बार इन्नी आवाज़ होंदी है 2-2 किलोमीटर तक आवाज़ आती, 2-2 किलोमीटर तक आवाज़ आती, 2-2 किलोमीटर तक। साडा की हक है अपनी खुशी मनाने लई कईआं नूं परेशान करना, यह दसो। मोगे दे विच एक बंदा कहण चला गया तो उन्हूं गोली मार दित्ती गई, कि वह बंदा जिहड़ा कहण गया उहदी जिंदगी चले गई वह सही लई गई, सोचा कभी? असी बस वो जिंदगियां बचाने लई तुरे हैं तो साढ़े नाल बड़े लोग सहमत भी हो रहे हैं क्योंकि ये गल किसी ने चकी नहीं सी। वो मोगे चो बंदा सिर्फ इन्ना ही कहण गया कि तुसी भाजी आवाज़ घट कर दो मेरे एग्जाम ने, उत्थे लड़ाई हुई, लड़ाई दे नाल गोली चला दित्ती गई जी। ये साडा कल्चर किधर जा रहा, उदा आपां कहिंदे असीं बाबे नानक दे पुत्तर। ये दो जिहड़ी डुअलिटी है डबल फेस ये नहीं चलना चाहिए। ठीक है ना, आप डबल फेस क्यों हो जाने हैं, एक पासे आप धर्मी भी हो जाने हैं दूजे पासे असी वॉयलेंस से भी आ जाने हैं, लड़ाई में भी आ जाने हैं। ये मैं एक हलूणा दे रहा, ये तो विचार तुसी करनी है, तुहाडे को कोई चंगे विचार आउण तां मैनूं देणी है, हो सकता मैं भी कितने गलती करता हूँ। कोई भी इंसान अपने पूरा नहीं। सो मेरी यही बेनती है, साडा जिहड़ा मिशन है मिशन 12-13 पंजाब, साडा मिशन ये 4-5 मुद्दों उत्ते काम कर रहा है, जिहड़े कि लाउड स्पीकर है उहदी 15 डायरेक्शन ने। लाउड स्पीकर की पहला तो लैनी परमिशन, ठीक है जी, बाहरले जिहड़े हैगे ने यूनिट वो बंद रखने ने, वो कदों चलाने जदों अनाउंसमेंट हो गए। ठीक है जी, हुण जिवें आपां पिछे सैमीनार कीते ते बहुत गुरद्वारा साहब ने बाहर वाले ला के ही रखते ने, सानू फोन भी आए ने कि भाजी असीं तुहाडा सन्मान करना है ते असीं इस एरिए दे विच तुहानूं दसना चाहते हैं कि असीं बाहरला यूनिट उतार दिता, साढ़े अंदर वज रहे ने। थोड़े दिन पहला दास नूं मौका मिलिया दमदमा साहब जाण दा, दमदमा साहब दा इतिहास पता ही होएगा तुहानूं सारे, साडा इतिहासक एक तख्त है ते दमदमा साहब जिहड़े गए होणगे तुसीं देखोगे किन्नी एकड़ां च फैलिया होया। संगरान का दिन सीगा ते दास जदों गया ना उत्थे अंदर कैंपस गया तो मैं सोच ही पै गया कि स्पीकर ही है नहीं कि दमदमा साहब जिहड़े तख्त ने साडे
स्पीकर ही हैगी। जो तो मैं बिल्कुल कोल चला गया हॉल दे तो उतो थोड़ी थोड़ी आवाज़ इन्नी मिठी जी आ रही सी कि साढ़े जिहड़े धार्मिक स्थान ने वो साढ़े इतिहासक तो नहीं ना है इन्ने। सो सानू ये चीज़ा सोचनिया पैनिया, धर्म की जिहड़ी डेफिनेशन है ना वो कुछ होर है, तो आप डिफाइन कुछ होर कर रहे हैं समाज के। जिहड़े गीत वजदे ने माड़े उन्होंने बिल्कुल रोको जी, अपने बच्चों देखो जिहड़े तुहाडे पोतरे होणगे जां पुत्तर होणगे, बहुत असर जे उहदा बहुत ज़्यादा, तुसीं सोच भी नहीं सकते। तुसीं सोचोगे असीं तां बच्चा बड़ा वधिया पालिया सी, खराब किदां हो गया। साडी जिहड़ी खुराक है ना, क्योंकि सुनन शक्ति साडे दिमाग ते असर करदी है, उहदे नाल साडे कई चीज़ों पर मैटाबोलिज़म पर बड़ा असर होंदा, असीं उदा ही रिएक्ट करते हैं। साडे बच्चे वॉयलेंट हो जाते उदा के गाने सुन सुन, है कि नहीं? तो आप उन्हां नूं रोकीए, उन्हां सारे गीतां नूं जिहड़े गीत इस समाज लई माड़े ने उन्हां नूं रोकीए। जलंधर दे विच सिद्धू मूसेवाल का शो सीगा ते मैं दरखास्त देती सी, मैं कहा जी चंगे गीत गाएगा तो अलाउड है, नहीं तो वह भी हॉल के अंदर ओपन च अलाउड नहीं है। आप करी जा रहे हैं, हाई कोर्ट वालों सख्त हुक्म है ओपन च कोई फंक्शन अलाउड नहीं, वो कैंसल किया गया, वो कैंसल होया प्रोग्राम। ये तो साढ़े समाज हौली हौली जागृति जिदा आती जाएगी जी समझते जाने। सो मैं लास्ट में तुहानू यही कहांगा कि जो साढ़े गुरु साहब साढ़े जिन्हें भी धार्मिक फकीर पीर जो कह गए ने, सतनाम सिंह जी ने एक मेरी बड़ी वधिया गल लगी सी पंछियों बारे, तो मेरी एक वीडियो भी मैं भेजी सी, जिहड़े असी प्रैशर हॉर्न वरतदे आ, हुण गल करिए प्रैशर हॉर्न दी, प्रैशर हॉर्न इन्ना ज़्यादा हो चुका है बहुत ज़्यादा, तो उन्हें फड़ना इन्ना मुश्किल है, क्योंकि जिहड़ा प्रैशर हॉर्न वजदा है वह नाकियां ते तां वजदा नहीं अगे जाके वजदा, तो पता नहीं चलता किन्ने मारिया किदां कीता। जिहड़ा पंछी है उहदी खुराक वह किदां खांदा है, कोई दस सकता मैनूं पंछी जिहड़ा खुराक है वह किदां खांदा है, अपना खाना किदां लभदा है? पंछी जिहड़ा खाना लभदा वह लभदा सुनन शक्ति नाल। तुसीं चेक करिओ दिवाली दी रात नूं जदों असीं पटाके बड़े चलाने हैं, पटाकियां तां तुसीं देख लो, ईवन ये गल तां मैं श्रोमणी कमेटी नूं भी कहांगा कि पटाके जिहड़े बने ने वह बने ने 1800 ईस्वी च, पटाकियां दी जिहड़ी काढ़ होई है वह 1800 ईस्वी च होई है कि नहीं? तो जपजी साहब की पौड़ी दे विच गुरु साहब कहिंदे ने पवन गुरु, पवन नूं कहदा दर्जा दित्ता उन्होंने, गुरु नानक साहब ने की कहा पवन मेरी गुरु, उस पवन दे विच असी इन्ना जहरीला धुआं छड़ रहे हैं। सोचो, सोचा कदे ना, पहली बाणी तो सब ने पढ़ी जपजी साहब, तो जपजी साहब से उन्होंने कहा पवन गुरु, असी वो पवन छड़िया बिल्कुल नहीं छड़े, पर उदा असी बाणी नूं मंदे हैं। हुण पंछी जिहड़ा खाना खांदा है ना वह सुनन शक्ति नूं, सुनन शक्ति साडे तो कई हज़ार गुणा तेज होंदी है, धरती ते चल रहा कोई भी उहदा जिहड़ा खाना है ना उहनूं देखदा सुणदा, पर जिद्दां ही आपां हॉर्न मारदे हां वह डिस्टर्ब हो जांदा, वो अपने खाने पर ध्यान नहीं ला पाता। साढ़े हॉर्न करके किन्ने ही पंछी भुखे जा रहे, फिर असी कहने करोना क्यों आ गया? आप जी दया प्रवान कहने कितने दया प्रवान कर रहे, कोई तो गल दसो जी आप मन रहे हैं, कोई भी नहीं मन रहे, कोई गल नहीं मन रहे असी, तो कोशिश करनी है मन्ने की गत, महाराज ने कहता मन्ने की गत कहीं ना जाए, गुरु साहब कहते कहीं ना जाए, मतलब मैं भी नहीं कह सकता, पर मन्न नूं तैयार ना कितने चेक करें ना, हाल तो बाहर जाना अद्धे ने कहना आह कड़ा सैमीनार कर लिया है कि नहीं, क्योंकि कईयां दी ईगो ईगो हिल जानी है, मैं प्रधान प्रधान बनना है तो मन च प्रधान बनना। सो मैं
आप जी अगे एक बेनती करांगा जिन्ना भी हो सकता है तुहाडा सहयोग चाहिए इस मिशन नूं कि तुसी भी साढ़े अगे वलंटीयर बनो, तुसी भी ये चीज़ां लई सतर्क होवो, मेरा नंबर रखो जे कितें कोई प्रॉब्लम आती है, सांझ केंद्र नूं मिलो, जिहड़ा सांझ केंद्र है उहनूं राबता बनाओ या सानू दसो, असी उत्थे आ के प्यार भरी बेनती करांगे। साडी एक पूरी टीम है जिच केसरी विरासत तो संधु साहब इन्हां दा चैनल है केसरी विरासत, वो इसे मकसद नाल जुड़िया होया साडे, तो तुसी इहनूं यूट्यूब ते सबसक्राइब करके देखो, तुहानूं बड़ियां अच्छियां वीडियो गुर इतिहास बड़ा कुछ पता लगेगा उहदा। सो मैं आप जी नूं यही कहांगा ते आप जी अगे यही बेनती करांगा कि जिहड़े आवाज़ प्रदूषण नाल जुड़ियां जिहड़ियां गल्लां ने उहनां नूं अपने ध्यान हित रख के जिन्ना भी हो सकता है एक साफ सुथरे समाज की सिरजना करिए। चंगे गीत सुनिए, चंगे गीत सुनिए, ठीक है जी, बाणी नूं जीवन च वसाइए, ते मन्ने की गत कही ना जाए तो उन्हूं मन्नीए। सो इन्हां शब्दां नाल मैं बेनती करांगा अपने जिहड़े मेरे नाल सरदार पूरन सिंह जी, बहुत ही नेक अफसर, इन्हां दे विचार अज गड्डी च बह के सुनन नूं मिले, मन होर प्रसन्न होया कि इन्ने वधिया वधिया अफसर साढ़े पुलिस महकमे च हैगे ने। सतनाम जी जिहड़े कि जिन्हां दी सिफत मैं कईआं होरां तों वी सुन लई है, होर इत्थे सांझ केंद्र तों अफसर बैठे ने, ते इक छोटा जिहा आपां प्रण करदा अज्ज, मैं प्रण पत्र लै के आया वा, वो मैं तुहानूं सारिआं नूं दे रहा, ते जिहदा मन मन्ने वह प्रण लवे, जबरदस्ती नहीं, जबरदस्ती आपां किसे तों कुछ नहीं करा सकते, प्रेम नाल। प्रण पत्र च यही है कि मैं अगों तो आवाज़ प्रदूषण नूं घट करन दी कोशिश करांगा। देखो सडनली लागू नहीं हुंदियां चीज़ां हौली हौली, सो ये प्रण पत्र मैं बेनती करांगा ये डिस्ट्रीब्यूट कर दिते जा, ते खड़े होकर आपां संयुक्त तौर पर सारे ही एक प्रण लाँगे कि बुलेट के पटाके जिहड़ा भी तुहाडे पिंड दे विच कोई भी यूथ का बच्चा होएगा उन्हें प्लीज़ बेनती करो कि बेटा, कई बजुर्ग ने जिन्हां नूं हार्ट अटैक आए उहदे नाल, बहुत खतरनाक चीज़ है वो, बहुत खतरनाक, बच्चे बेचारे लेडीज़ पिछे फड़ के खड़ियां सी, पटाका वजाया डर के डिग पईआं, बड़े बड़े नुकसान होए ने उहदे नाल, आपां उहनां नूं रोकीए। प्रोफेसर साहब ने तुहानूं बड़े विस्तार नाल दस्सिया, सब तो वड्डी मुश्किल की आ रही आ कि बड़े जोर जोर दी उच्ची उच्ची आवाज़ जिहड़ी स्पीकर लाए जा रहे आ, उहनां स्पीकरां दा किन्ना नुकसान हुंदा, शायद प्रोफेसर साहब भुल गए तुहानूं दसना, ये दस रहे कि माँ के गर्भ च पल रहा बच्चा जदों के विआह शादी के प्रोग्राम जाता वा, उहदी मानसिक हालत उहदा किन्ना असर पैंदा कि वह जन्म तो बाद चिड़चिड़े सुभाअ दा हो जाता। एक बजुर्ग जदों जाता विआह समागम के उत्ते, उत्ते धमक वजदी किन्ने जोर की वजदी आ, कि परेशान हर कोई हुंदा वा, तो समागम सिर्फ उही जिहड़े 20 तो 30 साल की उम्र वाले बच्चे आ उही उन्हां नूं चंगा लगता, सारे बजुर्ग भी दुखी होंगे, साड़ियाँ भैन भी दुखी होंदिया, तो निके निके न्याणे पैलसा तो बाहर भजदे आ उस स्पीकर की आवाज़ सुन के। ये प्रोफेसर साहब ने बड़ी ये बारे सर्च की कि जो स्पीकर की जो स्पीकर आ लाउड स्पीकर यदि जी खोज आ 1925 च हुई, तो 1925 तो पहले स्पीकर है ही नहीं सके, तो उदों भी प्रोग्राम चलते सके, बाबे नानक ने कितने स्पीकर नहीं लाया, तो 2 करोड़ के करीब उन्होंने फॉलोअर सके, उदों भी धर्म जिहड़ा प्रफुल्लित हुंदा सीगा, चाहे सिख धर्म आ चाहे कोई होर धर्म आ, जिहड़ा आवाज़ आ शोर आ कितें भी मौजूद नहीं हैगा। आपां सारनूं रल मिल के इक हमला मारना पऊगा, सब तो वड्डी गल जिहड़े स्पीकर आ उन्हां नूं वचनों हटाउणा पऊगा। विआह पैलसां दे पूरी रात अद्धी दी रात तक स्पीकर वजदे ने, तो सुनने वाले 4-5 हुंदे ने, वह भी वह हुंदे जिन्हां दारू पीती हुंदी है, जिहड़ा बंदा नशे च है ही नहीं वह आवाज़ां क्यों सुनूगा। तो मेरे वीर रल मिल के आपां सारे कोशिश करिए कि जिहड़ा शोर आ इन्ना हुंदा तो मुक्ति पाईए आपां, ते गां अपने बच्चों इस तो बचाईए, आपां साडियां भैणां जिहड़े बच्चे साडे गर्भवती हुंदे ने उही उन्हां दी परवाह ही नहीं करदे कि उन्हां दे लागे स्पीकर उच्ची आवाज़ च लगा वा, पर जिहड़ा पल रहा बच्चा वा उहदा की नुकसान हो रहा, साडी जनरेशन साडे बच्चे होने ने बहुत ज़्यादा आपां नुकसान करदे उहनां दा, कोशिश तो करनी चाहिए कि उन्होंने इन्हों तो दूर रखा जाए, पर अं सब तो अगर पुलिस से बिठाने उन्होंने, जी गांह हाटी आने वाली जनरेशन आ बहुत वीक होगी, उन्होंने सुन की शक्ति प्रभावित होगी, जिहड़े अं साडे पिंड मैं देखिया ट्रालियां के उत्ते 1-1 लाख रुपया ला के अं मगर स्पीकर ला लें,
वो ट्रैक्टर की आवाज़ इन्नी ज़्यादा होंगी है, ट्रैक्टर चला वाले का तो ध्यान सामने आता, सज्जे खब्बे जो लोग सुनने वाले किन्ने परेशान होंगे, क्योंकि हर कोई कहता मैं बुरा ना बना, लड़ाई झगड़ा ना करा, उन्होंने कहता कोई नहीं, जो कोई कहता तो गल पैन तक जाते हैं, पर आप दिखा की चाहते हैं, ये ट्रालियां के स्पीकर ला के आप समाज की सृजना कर रहे हैं, जे अही नुकसान कर अ चलान करते हैं तो सानू खुद दुख होंगे, अही चंगे ने तो चंगे है, अही माड़े ने माड़े नहीं बनते, साडा काम होंगे कि अं तुहाडे समाज चो आए हाँ, एक बंदे नूं चलान कर देंगे 5000 रुपया जुर्माना देना पै गया, हो सकता उसकी 5000 महीने की इनकम ना हो, जो ट्रैक्टरां दे वड्डे वड्डे तिहार लाए ने बच्चों लाए ने लवा दिओ, जे अं उसका चलान किया हुण जुर्माने बहुत ज़्यादा हो गए, विदाउट डैंस दस्सिया सतनाम सिंह ने तुहानूं 5000 रुपया जुर्माना, 5000 रुपया आपां जुर्माना देना पै गया, कचहरी के चक्कर मारने पे तो अपनी मानसिक हालत की होगी, कानून आपां बनाए ने खुद ही बनाए ने आपां अपने लिए बनाए ने ताकि आपां डिसिप्लिन नाल चल सकी, तो मेरी सारे भराओं नूं बेनती आ ये जरूर कोशिश करो कि अपने गुरद्वारों मंदिरों मसीतों उन्होंने भाइयों ये जरूर समझाओ कि जी आवाज़ आ ये बहुत नुकसानदेह है, इनू धार्मिक स्थान के अंदर तक ही सीमित रखा जाए, तो मैं इन्ह शब्दों सारे फतेह बुलाना, तो एक प्रण लेना चाहना तेरे को, प्रण दिलों लेना है तो बाकी जो मनना है ठीक है जी, तो पूरन सिंह जी पढ़ने तुम इन्हों पिछे पिछे आप सारे रल के पढ़ा, हाथ अपने इदा रख लो, जो मैं ना बोलांगा मैं बोलांगा मैं, उस तो बाद अपना ना बोलना, फिर मैं शुरू करांगा, मैं तो बाद अपना ना बोलना सब ने, हाँ जी, मैं मनदीप सिंह प्रण करता हाँ, प्रण करता हाँ कि मैं हर हीले नाल आवाज प्रदूषण नु घट करांगे, आवाज प्रदूषण नु घट करांगे, योगदान देवांगा, योगदान देवांगा, मैं अपनी रोजाना जिंदगी विच, मैं अपनी रोजाना जिंदगी विच इस नु घट करन दी कोशिश करांगा, इस नु घट करन दी कोशिश करांगा, मैं वाहन चलांदे होए, मैं वाहन चलांदे होए बोले सोनिहार।